हेलो हेलो। तो गाइस यार आप लोग अभी सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ पर ये ज़मीन के अंदर क्या बोलूँ। तो गाइस ये ज़मीन नहीं है बल्कि हमारी जो पहली दूसरी में हमने पढ़ा है, आज हम उसका प्रैक्टिकल करने जा रहे हैं कि ये सब हो पाता है या नहीं, और मैं किसकी बात कर रहा हूँ ये आपको भी पता चली जाए। ये देखो, ये अब बनाया है हमने एक देसी वॉकी टॉकी। हेलो हेलो, इसके अंदर सुन के देखते हैं। तो यहाँ पर लगाते हैं इसको और मैं अभी सुनने की कोशिश करता हूँ। तो गाइज ये तो अभी धागा छोटा है, एक बार हम वो जो कोना है वहाँ का उससे लेकर यहाँ तक की टेस्टिंग आप करेंगे। ये कैमरे के अंदर भले ही नहीं आ रही होगी पर ऐसे आवाज़ आ रही है। तो एक बार हम थोड़ा बड़ा धागा लगाते हैं और फिर वहाँ से इतनी दूर से रिकॉर्ड करके देखते हैं और फिर देखते हैं कि क्या होगा। अभी देखो, और इसकी लंबाई होगी करीबन 150-200 मीटर। तो गाइज ये अभी देखो मतलब बहुत दूर है और नॉर्म अभी एक तेज फोन घर में एक बार खुद ट्राई करता हूँ। भीमा बोल। तो गाइज अभी भी इसमें एक बहुत क्लियर आवाज आ रही है और एक बार आन नहीं रहा है और अभी वो उधर से बोलेगा। आ रही है ना?